दिस वाटरफॉल इज़ सो एक्जॉटिक कि मैंने इतना सुंदर और इतना ह्यूज वाटरफॉल पहले नहीं देखा। सो गाइस, इट्स अ पर्सनल रिकमेंडेशन दैट डू प्लान योर ट्रिप टू तवांग। अरुणाचल उतना फेमस नहीं है अमंग पीपल, जैसे कि लोग लेह लद्दाख और केरला की बातें करते हैं ना, उतना फेमस नहीं है अरुणाचल प्रदेश, बट इट इज़ वर्थ इट। दिस इज सच अ ब्यूटिफुल डेस्टिनेशन। डू प्लान योर ट्रिप एंड डू नॉट मिस तवांग एंड द जोम फॉल्स।